आज अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एमेक्स का D7 पावर वॉशर। अभी अनबॉक्सिंग करेंगे, आप लोग देखिए और अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। और देखिए ना कब अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। एमेक्स का वारंटी कार्ड अमेजोन से परचेस किया, इसके लिए अमेजोन का बिल 6,999 में परचेस किया। इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ये रहा है, ये इनलेट पाइप तकरीबन 1.5 मीटर का है। ये रहा गन दिया इसके साथ एक, और इसके साथ नोजल भी फिट है। ये देखिए, इसको खोलने के लिए ऐसे खोलने पड़ता है, ऐसे। अच्छा, इसके अंदर क्या क्या दिया देखिए, अच्छा चीज़ है जो खोलने के लिए इसको खींचो और खोल जाएगा। इसके अंदर फिल्टर दिया हुआ है, एक फिल्टर, इसको कनेक्ट, पाइप को कनेक्ट करने के लिए देखो। नहीं है, नॉर्मल सा शैम्पू स्प्रे करने के लिए। ऑपरेटर मैनुअल दिया हुआ है इसमें। अच्छा, ये चीज़ एक अच्छी दी गई, इसको नोजल को साफ करने के लिए दिया है, कोई कचरा आ जाए तो नोजल के अंदर। इसके अंदर फिटिंग बाद में फिटिंग करवाएंगे। इसको रख देते हैं पहले। अच्छा, ये भी एक अच्छी चीज़ है, एक्सटेंशन रॉड। इसका एक्सटेंशन रॉड इसको लगा देते हैं हम। इसको ऐसे लगाते हैं। ये लग गया, इसको यहाँ लगाना पड़ेगा। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, बहुत अच्छी है। और इसको लॉक भी है, कोई दबा ना दे, ये वाला लॉक। अच्छी क्वालिटी का तेरा आउटलेट पाइप क्वालिटी देखते हैं कितना अच्छा है। क्वालिटी ठीक ही है, अच्छे क्वालिटी का है, हाई प्रेशर का ही है। हाइड्रोलिक पाइप, हाइड्रोलिक में यूज होता है ये सब का पाइप। अब आएगा अपना मशीन, और कुछ नहीं है इसके अंदर, सिर्फ खाली बॉक्स है और कुछ नहीं है। ये रहा अपना मशीन पूरा। दिखाते हैं एमेक्स का D7 हाई प्रेशर वॉशर। इसका देखिए, वर्किंग प्रेशर 120 बार, पावर 1.8 किलोवाट, फ्लो 10 लीटर पर मिनट, रोटेटिंग स्पीड 2800 का है, मैक्सिमम टेम्परेचर 60 डिग्री। अच्छा, ये रहा इसके पास ये क्या है, वो सेफ्टी का दिया हुआ है।
अभी इसको चलाएंगे, इसको कैसे फिटिंग करते हैं आपको दिखाएंगे। ये देख लीजिए इसका पूरा। अच्छा, अब दिखाते हैं बॉक्स। ये 100% कॉपर का है, कॉपर मोटर। देख लीजिए, ऑटो ऑफ गन 100% कॉपर। यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पर भी लिखा हुआ है। इसमें क्या कहते हैं, Aimex D से पहना। अच्छा ठीक है, ये रहा पूरा डिटेल। अब इसको सेटअप करते हैं पूरा। सेटअप करते हैं ऑपरेटर मैनुअल। अब इसके बाद एकदम ले सकते हो। इसके बाद इसको यहाँ पर लगाना पड़ेगा। इसके अंदर रबर लगा हुआ है ऑयल। इसके बाद इसको खींच के यहाँ पर छोड़ देना। इसका एक आवाज़ आएगा छोटा सा, और इसके बाद बाल्टी से पानी लेना, तो इसको फिल्टर को यहाँ लगाना पड़ेगा। तो क्या का इसके बाद इसको खोलते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पर लगा के ये लग गया। इसके बाद इसके यहाँ पर लगाना पड़ेगा, मतलब पेज का टाइट करना पड़ेगा। ये हो गया पूरा कनेक्शन। अब ये प्लग है, ये आप टेस्ट करके बताएंगे। ये हो गया अपना पूरा सेटअप। बाल्टी में पानी लेने के लिए छोड़ दिया इसको, और ये रहा आउटपुट। टेस्ट करेंगे, इसको ऑन करते हैं। अभी इसको यहाँ से देखा, यहाँ से अभी देखिए यहाँ पर कितना मिट्टी है बाथरूम के अंदर। इसको साफ करके दिखाएंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ देखिए, देखिए यहाँ पर कितना
साफ हो जाए। यहाँ पर थोड़ा लगा हुआ है, इसको साफ नहीं किया आपको दिखाने के लिए दोबारा, अब दिखाएंगे पूरा साफ करके। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। डिसलाइक के बारे में आपके ऊपर छोड़ता हूँ। थैंक यू, गुड बाय। और बहुत जल्दी इसके ऊपर नया वीडियो लाने वाला हूँ, अभी देख लीजिएगा। और अपने ट्राइबर जो है ना, ट्राइबर को लेकर भी बहुत सारा वीडियो आने वाला है, ये भी देखिएगा। थैंक यू।